तालाब वाली दीवार को आई ग्राइंडर की मदद से ठीक करने का तरीक़ाकार बताऊंगा। वीडियो को लास्ट तक कर देखिएगा ताकि आपको मालूमात का इजाफा हो सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? सब खैरियत से हैं? मैं सुलेमान टेक आपकी खिदमत में न्यू वीडियो के साथ फिर हाजिर हूँ। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ये इस तरह की दीवार जो बारिशों और बरसात के दिनों में इस तरह की दीवार पे नमी आ जाती है, जिसकी वजह से हमारा लाखों रुपए का लगाया हुआ पैसा बर्बाद हो जाता है। आज इसका मैं बहुत ज़बरदस्त एक हल लेके आऊँ, एक डिफरेंट रूप देने लगे हैं। आज इसको हम इसके बाद जितनी मर्ज़ी बारिश हो जाए हमारा नुकसान बिल्कुल नहीं होगा। बहुत सारा मैंने इसके ऊपर पेंट करवाया, बहुत सारे मैंने इसके ऊपर पैसे लगा चुका हूँ, पर इसका ये मसला हल नहीं हो रहा था। ये स्लैब पहले नीचे वाली साइड से शुरू हुई थी, चढ़ते चढ़ते ये ऊपर वाली साइड पे आ चुकी है। नीचे वाली साइड पे मैंने इसके चिप्स करवा ली हुई थी। आप टाइलें भी लगवा लेते हैं, कई लोग इसके ऊपर चिप्स भी करवा लेते हैं। मैंने चिप्स करवा ली थी, जिसकी वजह से ये स्लैब नीचे से क्लियर हो गई, पर ये ऊपर वाली साइड पे चली गई। कि आप देख रहे हैं स्लैब ने पेंट के साथ साथ नीचे वाले साइड से सीमेंट भी उखेड़ के रख दी है। आप सबसे पहले आपने काम करने से पहले इसकी तसल्ली कर लेनी है कि इसके अंदर आपका कोई पानी वाला पाइप तो नहीं है, कोई उसकी लीकेज वगैरह तो नहीं हो रही। सबसे पहले आपने उसकी तसल्ली कर लेनी है। यहाँ पे सबसे पहले मैंने एरिया डिसाइड कर लिया है कि एरिया कितना इसका ख़राब हो चुका है, कौन सा एरिया इसका सीमेंट का ख़राब है। जितना एरिया ख़राब है उतना उसका मैंने निशानदेही कर ली है। पहले निशानदेही करने के बाद यहाँ ग्राइंडर की मदद से मैं इसकी कटिंग करने लगा हूँ। एक लाइन नीचे वाली साइड की मैंने कटिंग कर दी है। अब ऊपर वाली साइड की जो है इसकी यहाँ पर भी एक लाइन लगा लेने की। यहाँ पे जितनी इसकी ये एरिया मैंने डिसाइड किया है, इसकी ये सेंटर वाला हिस्सा सारा ये मैंने निकाल लिया। ये देखें करीब करके आपको, जैसा कि मैं दिखा रहा हूँ। ये ऊपर वाली साइड से मैंने इसकी कटिंग कर दी है और नीचे वाली साइड से मैंने कटिंग कर दी है। सीमेंट की साथ तक ख़राब हो चुका है, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है। ऊपर वाली साइड को हम वैसे क्लियर कर लेंगे। ये नीचे वाली साइड का जो सीमेंट है इसका मुकम्मल हमने यहाँ से क्लियर कर देंगे। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तब भी आपको मुकम्मल मालूमात मिल सकेंगी। ये देखिएगा यहाँ से इसको मैं सीमेंट सारा क्लियर करने लगा हूँ। इसमें पीछे ईंटें सारी नज़र आ गई हैं। ये देखिए ये इस तरह से ये बिल्कुल क्लीन हो गया। यहाँ पे बिल्कुल सीमेंट बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इसका फाइनल लुक क्या निकलता है, इसको कैसे हमने कवर किया और इसको इस तरह निकालने की वजह क्या थी, ये फाइनल डिसीज़न होगा। इसके बाद बहुत सारी आपने वीडियो देखी होंगी, कोई तेज़ाब लगा रहा है, कोई कुछ कर रहा है, बहुत सारे तरीके आजमाए जाते हैं, पर इसका हाल बिल्कुल नहीं निकलता। आज ये इसका मैंने फाइनल रिजल्ट इसका निकालने लगा हूँ। ये देखें इस तरह इसका मैंने ये सारा अच्छे तरीके के साथ क्लीन कर लिया है। बीच में से सीमेंट ईंटों को बिल्कुल मैंने नुकसान नहीं होने दिया। इसका व्यू बहुत प्यारा नज़र आएगा। वीडियो का लास्ट में देखिएगा आप। अब यहाँ पे है जी, मैं ग्राइंडर के ऊपर एक पता लगा रहा हूँ, ये रेगमार पता है। इसकी मदद से जो है ना, हम ऊपर वाली जो साइड थी, ये ऊपर वाली साइड इसकी ख़राब है, इसके ऊपर से जितना पेंट ख़राब हुआ है इसको हम सारा इसकी मदद से उतार लेंगे। वैसे तो हाथ की मदद से भी उतार सकते हैं, पर ग्राइंडर की मदद से ज़रा काम हमारा जल्दी हो जाएगा। इसको ग्राइंडर की मदद से मैंने अच्छे तरीके के साथ जितना पेंट ख़राब था इसको अच्छे तरीके के साथ क्लीन कर लिया। इसी तरह नीचे वाली साइड जो है इसको भी अच्छे तरीके के साथ क्लीन कर लेते हैं। नीचे वाली साइड बेसिकल जो है मैंने इसका जो चिप्स करवाई थी, जिसकी वजह से स्लैब ऊपर की तरफ चढ़ गई है। इसमें कोई इतना बड़ा मसला नहीं था। इसको मैं साथ में आपको बताता जाऊँ, ये मेरा गैराज वाला एरिया है। ये रूम में इस तरह का काम आप करना चाहें तो वो आपकी मर्ज़ी है। पेंट की जितनी डस्ट उड़ चुकी थी या ब्लोअर की मदद से इसको अच्छे तरीके के साथ यहाँ से क्लीन कर लेंगे, ताकि रगड़ाई के दौरान में जो हमारी डस्ट उड़ी है वो अच्छे तरीके के साथ क्लीन हो जाए। यहाँ पे मैं सबसे पहले एक कोड लगाने लगा हूँ दीवार को गीला करने के लिए। यहाँ पे हमने फिलिंग करनी है। इस बार मैंने पेंट का कलर जो चेंज किया है, जो सा पेंट हमने करना है उसी के एक कोड मैं ऊपर लगाने लगा हूँ। इस साइड पे, जिस साइड पे हमारी जो एरिया ये ख़राब है। आप दोस्तों से गुजारिश है, जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब का बटन है उसे प्रेस कर दें और उसके साथ बेल का आइकन है उसे भी दबा दें, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आपके पास बार बार पहुंचती रहे। लाइक और शेयर साथ भी कीजिए। जैसा कि आप देख रहे हैं, ऊपर वाली साइड पे मैंने एक कोड लगा दिया और नीचे वाली साइड पे जहाँ जहाँ पे मैंने फिलिंग करनी है उस साइड पर भी एक छोटा सा कोड लगा दिया। अब इसकी फिलिंग करनी है, आसानी हो जाएगी। यहाँ पे फिलिंग करने लगे हैं। फिलिंग के लिए आपके क्वेश्चन आएंगे नीचे, मैं इसके लिए आपको पहले बता दूँ। फिलिंग आप कोई भी कंपनी की ले सकते हैं, लो क्वालिटी की ले लें, अच्छी क्वालिटी के ले लें। हमने यहाँ पे फिलिंग करनी है और इसको या मैंने ये एक लकड़ी लगाई हुई है यहाँ पे, इसकी मदद से जो है इसका एंगल जो लेवल है इसको अच्छे तरीके से यहाँ सेट कर सकेंगे, ताकि फ़ाइनल लुक जो हमारी निकलेगी वो बहुत प्यारी निकलेगी। यहाँ पे ये देखें, इसको यहाँ पे बहुत मेहनत की है मैंने। आप दोस्तों से गुजारिश है, लाइक वीडियो को लाजम किया करें और शेयर भी दोस्तों तक करें, ताकि दूसरों तक मालूमात का भी इजाफा हो सके। ये नज़दीक करके जैसा कि आपको मैं दिखा रहा हूँ, ऊपर वाली साइड भी इसकी काफ़ी हद तक ख़राब थी, पर जो सेंटर वाला जहाँ से हमने सीमेंट इसका क्लियर किया वो वाली साइड बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी। फिलिंग को अच्छे तरीके के साथ आपने कर लेना है। सबसे पहले इसकी खूबसूरती हमने निकालनी है। वीडियो के लास्ट में आपको दिखाएंगे कि इसका फाइनल लुक क्या निकली है। ये फिलिंग हो चुकी है। अब इसको स्मूथ करने के लिए रेगमार का इस्तेमाल करने लगे हैं।
0 नंबर का रेगमार आपने ले लेना है और इसको अच्छे तरीके के साथ प्लेन कर लेना है, क्योंकि मैंने फिलिंग बहुत एहतियात के साथ की है कि ज़्यादा इसकी रगड़ाई ना करनी पड़े। ये देखें जी, बहुत प्यारी सी इसकी फिलिंग हो चुकी है और बिल्कुल अभी तो महसूस नहीं हो रहा इसका। और जो सेंटर वाला एरिया अभी हमने इसको छोड़ा हुआ है, इसको अभी हम हाथ नहीं लगा रहे, इसको बाद में लास्ट में आपको मैं बताता हूँ इसको मैंने क्या किया। सेंटर वाले एरिया को, नीचे वाली साइड भी फिलिंग को जो है इसको भी हम स्मूथ कर लेते हैं अच्छे तरीके के साथ। ये देखें जी, बहुत प्लेन हो जाएगी। हाथ लगा के अच्छे तरीके के साथ आपने इसको देख लेना है कि ये प्लेन हो चुकी है। अब मैं पेंट का इस्तेमाल करने लगा हूँ। मेंशन कलर है, लोकल कंपनी है, कोई ब्रांडेड कंपनी इस्तेमाल नहीं इस बार मैं कर रहा, आम कंपनी इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये कोई स्पॉन्सर कंपनी नहीं है। इसके ऊपर अब यहाँ पे जो है ऊपर वाली साइड और नीचे वाली साइड पे मैंने यहाँ पे चपटियाँ लगा दी हैं, जिसे हम स्टिकर भी कह सकते हैं। इसको मैंने सुराख करके ड्रिल मशीन के साथ यहाँ पे इसको लगाया पिचों की मदद से। कोई कील वगैरह का मैंने यहाँ पे इस्तेमाल नहीं किया। ऊपर वाली साइड और नीचे वाली साइड इसको मैंने ये एक छोटा सा बॉक्स बना दिया। ये देखें करीब करके जैसे आपको मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे मैंने पेच लगाए हैं ड्रिल मशीन की मदद से। अब यहाँ पे इसको जो है इसको मैं पेंट करना शुरू करने लगा हूँ। मेंशन जो कलर मैंने इस बार डिसाइड किया ये वाला मैं कलर कर रहा हूँ इस बार। ये देखें नीचे वाली साइड करते हैं इस तरह, ऊपर वाली साइड का एक कोड लगाएंगे। इसके बाद इसको सूखने के बाद फिर सेकंड कोड और फिर थर्ड कोड, 3 कोड मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं। 3 कोड की मदद से इसको मैं यहाँ पे क्लीन कर लूँगा। ये हमारा एरिया जो है क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे किसी किस्म का तेज़ाब का इस्तेमाल नहीं किया गया, यहाँ पे किसी किस्म के करेला का इस्तेमाल नहीं किया गया। बहुत सारे टोटके लगाए जाते हैं, मैंने कोई टोटका वगैरह नहीं लगाया। आपके सामने फाइनल लुक मैं लेके आऊँगा और इसका स्लाब का आज मैं फाइनल इसका डिसीज़न निकाल रहा हूँ, बाहर निकाल रहा हूँ, ताकि ये आइंदा से हमारा कोई खर्चा वगैरह इस पर ना आ सके। और ये तकरीबन मैं इसको वीडियो को 2 मंथ के बाद अपलोड कर रहा हूँ, मेरा पूरी तसल्ली के साथ। इसके ऊपर पूरा यकीन हो चुका है कि ये काम फाइनल हमारा कामयाब रहा है। यूट्यूब पर फर्स्ट टाइम मैं इस तरह की वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। इस तरह का आइडिया किसी ने आपको नहीं बताया होगा। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक और शेयर सब्सक्राइब लाजम कीजिएगा। अब आप दोस्तों के ज़हन में क्वेश्चन होगा कि ये वाला सेंटर वाला एरिया से हमने सीमेंट यहाँ से क्यों उतार दिया और यहाँ पे ईंटें वाज़िया नज़र आ रही हैं। आप दोस्तों को पता होगा कि जैसे कि हम इसके ऊपर दीवार पे स्लाब आ जाती है, जो दोस्तों के साथ इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं कि जब एक बार दीवार पे स्लाब आ जाए तो वो जाती नहीं है, और इसके ऊपर हम जब पेंट वगैरह कर देते हैं तो ये स्लाब किसी न किसी साइड से फिर बाहर आ जाती है। और स्लाब को हमेशा रास्ता चाहिए जहाँ से बाहर निकलने के लिए, इसलिए मैंने ये वाला इसका सेंटर वाला रास्ता इसका क्लियर कर दिया। स्लाब जब भी आएगी अब सेंट्रल एरिया से जो भी इसका बनता रहेगा। लास्ट में अभी आपको मैं दिखाता हूँ आज की जो ताज़ा वीडियो 2 मंथ के बाद मैंने इसके ऊपर बनाई है, वो भी आपको दिखाएँगे साथ में। ये स्लाब यहाँ से बाहर नहीं गई। अब ऊपर वाला एरिया और नीचे वाला एरिया हमारा हमेशा क्लीन रहेगा। मुझे दोबारा इसके ऊपर कोई सी किस्म का खर्चा करने या पेंट करवाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखें ये आज की डेट में आज का जो क्लिप मैंने बनाया, ये 2 मंथ्स के बाद ये वो वाला क्लिप है। अब स्लाब आप देख रहे हैं वाइटनेस की सूरत में आपको स्लाब सिर्फ सेंटर में नज़र आ रही है। ऊपर वाली साइड और नीचे वाली साइड मेरी बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पे बिल्कुल स्लाब कोई भी नहीं है, ना सीमेंट ख़राब हुआ है ना पेंट ख़राब हुआ है। यहाँ पे जिस तरह का मैंने जो काम किया वो वैसे का वैसे ही रह गया, सिर्फ सेंटर में स्लाब आ चुकी है। और इसका बॉर्डर जो मैंने बनाया था वो लकड़ी का फ्रेम का, वो भी वहीं का वहीं रहा, उसकी वजह से जो इसकी ज़रा खूबसूरती निकल आई है। अब इसको आप बॉर्डर को चाहें तो कलर कर लें, ब्राउन कलर कर लें या कोई भी कलर कर सकते हैं, वो डिज़ाइन बन जाएगा आपका। सेंटर में कलर करना चाहें तो वो आपको बार बार फिर एक छोटा सा कलर फिर करवाना पड़ेगा ईंटों वाली साइड पे। मेरा आइडिया ये है कि ईंटों को ऊपर नहीं रहना चाहिए यहाँ से। उम्मीद करता हूँ मेरी बताई हुई मालूमात से आज आपके लिए इजाफा हुआ है। तो नीचे सब्सक्राइब का बटन इसे प्रेस कर दें, इसके साथ बेल का आइकन है उसे भी दबा दें, ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आपके पास बर वक्त पहुँचती रहे। लाइक और शेयर साथ में कीजिएगा। इसके साथ इजाज़त चाहते हैं, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़।